हेलो फ्रेंड्स समस्त को शुभ सकाळ मु दिगंबर आपन को मो यूट्यूब चैनल इंट्रोड्यूसिंग ओडिशा को स्वागत करुच्ची। तो सामने आपण मैंने देखि पारुचंती बहुत बड़ ये है कौन कह पहाड़ आ ये है एमती सेमती पहाड़ नुह ये है मयूरभंज सिमिलपाल फॉरेस्ट किछि अंश माने गोटे छोट भाग जोटा कि रही दूर दूर जो देखुं पहाड़ ही पहाड़। तो आज आम जाऊँ गोटे सुंदर जगह को तार ऑलरेडी मु वीडियो करी जोटा कि बहुत पुराना वीडियो आज सहीटार ही पुनरावृत्ति आउ थे करिया वीडियो बहुत सुंदर लगे। ये है सामने अलकुदुर गाँ आउ ए पहाड़ रे रही अलकुदुर वाटरफॉल गाँ रास्ता गाँ भी कहना ये जेहेतु सिमिलपाल अभयारण्य साइड रे रही ये है अलकुदुर गाँव ना है अलकुदुर गाँ ना अनुसार है अलकुदुर वाटरफॉल। अलकुदुर गाँव रु आम ए जाऊँ अलकुदुर वाटरफॉल पाक और मो सहित जाऊँगी ये देखिपे आपण मैंने छोटा सा प्रजापति जी कि मो सहित जाऊँगी अलकुदुर वाटरफॉल। पाखापाखि आम 1 किलोमीटर पाखापाखि चलिकी आसचु आ ये सब रास्ता नुआ कराई जोड़े गाँ लोकों द्वारा कराई रास्ता या पूर्वर जो आम आसी से तल रास्तार आसी जोटा कि जाऊन से रास्तार अभी आम ऊपर ऊपर ही जाऊँ आ बाइक भी पाखापाखि अधा पर्यंत एवं पलि आसुची एपटे रास्ता पूरा बढ़िया रास्ता है जोटा कि एवं जस्ट रिसेंट ही काम हो आग को आ किछि दिन पर रास्ता थरे वन टाइम ऑफ क्लियर हो गले भल लगे। वाह पूरा सुपर व्यू होइछि मस्त लगुच। बर्तमान आसी आम पहुँच जाइछु वाटरफॉल पाखक एपटे रहा अलकुदुर वाटरफॉल। तो ये छोट भाई आमको धरिकी आसछन्ती कौन ना कौन शांतनु नायक अलकुदुर गाँव रे छोट छुआ जे कि आमको धरिकी आसछन्ती अलकुदुर वाटरफॉल रो व्यू केमती लागुछि कमेंट करी जणाओ। भल नाटा अंशुमान मुराज मो नाम तापर मो इंस्टाग्राम नाम है आर्यन राठौर। ये भी आमर गोटे छोट माने यूट्यूबर आगे कौन कर साइकिल साइकिल राइडिंग देन ए नॉर्मल बुलाबुली चली भाई घर हूँ जशीपुर। तो आज सहित आम आसचु अलकुदुर वाटरफॉल बुली देखिया एबे टॉप व्यू को जीवाई एबे जाऊँ आम। हाँ बर्तमान आम ये तो है तल व्यू तो आम ए ऊपर को जीवु ऊपर व्यू रहा आमर पूरा से जो वाटरफॉल रही तार ऊपर भाग को आम ए जीवु। तो चलो वीडियो कंटिन्यू देख आम केमती जाऊँ केमती कौन व्यू अच्छी से एंजॉय कर।
चलो। आराम से आराम से। तो फाइनाली आम अधा अधा उठी जाइए ऊपर को आधा रहा हेल्ले वाटरफॉल आम उठीज ऊपर को पूरा आम आसिक पहाड़ ऊपर को पहुँची जाइए आ वाटरफॉल रो ऊपर भाग को आसी पहुँची गले बाहरी अच्छी ऊपर को है चल तो ना आउ टिके रहीगला सेपटे पहाड़ व्यू केमती लगुच देख आउ अल्प अच्छी
अलकुदर वाटरफॉल ऊपर भाग थी वाटरफॉल जोटा कि या पूर्वर आम अलकुदर वीडियो करूँ से देखई नथिलु ये है ऊपर वाला वाटरफॉल व्यू। तो वाटरफॉल व्यू केमती लगे कमेंट कर निहाती जना। आ बर्तमान आम अलकुदर वाटरफॉल ऊपर भाग ओह्लैकी जीवु तल को। तो एमती किसी थिला एठिकार व्यू। आराम से चलो। तो बर्तमान आम आसी पहुँची गले अलकुदर वाटरफॉल तल भाग रे। तो ये है अलकुदर वाटरफॉल तल भाग। तो यार वीडियो मुझे प्रॉपर करूनी कहीं ऑलरेडी वीडियो कर रखी से वीडियो भी आपण मैंने देखिपारे। ये है अलकुदर वाटरफॉल लगुच बहुत छोट जगटा बहुत उच्चारू पाखापी 50-60 मीटर उच्चारू ये पड़ू तल को पानी। ये है अलकुदर वाटरफॉल तल भाग। बर्तमान आम अलकुदर वाटरफॉल रु बाहरी की जाऊँ मैंने यही वीडियोटा मुझे ही समाप्त करुँची। अलकुदर वाटरफॉल रही छोट वीडियोटी आपको केमती लगला कमेंट करी जणातु। जे कहीं भी आम चैनल को प्रथम थर पर आसते आम यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करूँ आ पाखे थी बेल आइकन को दबाई दिंतु। तो एबे आम ये जगार बाहरी की जाऊँ बाइक पाक को।